नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दित पादपद्मं लोकैर्जरारुभय मृत्युनाशं धातारमीशं विविधौषधीना। It's my privilege to have interaction today on this platform on the topic principles of diagnosis and management of acid peptic disorders in Ayurveda. This Sushruta's definition of health, it is the most widely accepted definition. Sam dosha, sam agnisha, sam dhatu malakriya, prasanna atmendra mana swastha iti avidhyate. Sushruta says that person is healthy whose doshas, the humors, vat pit kapha, which regulate the entire physiology of our system. So these doshas, the agni, are in balanced state, and all the body tissues and excretory functions are in balanced state. The second component of the health is equally important when Sushruta says that only that person is healthy in addition to the physical health, whose senses and mental and spiritual health is also in a proper format. So when Sushruta says that, so here you can see how much importance is given to Samagnisha. The Agni should be in balanced state. So here Agni, we all know that main is the Jataragni. And then there are five Bhutagni and seven Dhatuagni. And these, all the Agnis, so basically Jataragni, which is the Pachak Agni, that is represented by various enzymes, secretions, hormone, etc., related to digestion and metabolism. So that ultimately controls both the Bhutagni and Dhatuagni, which deals with the absorption and responsible for micro elementary converters. Dhatu Agnis are related to the seven dhatus, and from the nutrient pool, when nutrient material is taken by all these tissues, so it is made available to the dhatus through their digestion and metabolism through their respective Dhatu Agnis. And Agni is also referred as Koshthagni when the digestion process is dealt with the gastrointestinal tract. So one condition may be that Agni is in balanced state, that is Samagni. And when this Agni comes in the contact of the three doshas, so then three variants are there. When excess of kapha is there, then it lowers the Agni, and the condition is called Mandagni. The Agni is lower, impaired. And when it comes in the excess form of Pitta, then this Agni becomes a Tiksha Agni. And then whatever you are eating, whether it is Pathya or Apathya, it is Lakkar Pathar Savajam, everything is metabolized. And ultimately, when food is not available, then this Tiksha Agni start digesting the dhatus, as we see in the hyperactivity of thyroid gland in thyrotoxicosis. When there is BMR is high and severe cachexia is developed. And when this Agni come in the contact of vitiated vata or provoked vata, then Agni becomes Visham. It is Yogvahi, vata is Yogvahi. Agar wo kaf ke saath interact karega, to kaf ki activity ko bada dega. Pitt ke saath interact karega, to pitt ki activity ko bada dega. To ye Tishagni, Mandagni aur Vishmagni, ye tino conditions jo hai, respectively, pitt, kaf aur वात का जब इंटरेक्शन अग्नि से होता है तो उसकी वजह से हो जाती है. एंड अल्टीमेटली दिस इम्पेयरमेंट इन दिस फंक्शन ऑफ अग्नि लीड्स टू इम्प्रॉपर डाइजेशन, लीडिंग टू फर्मेंटेशन एंड प्यूटिफेक्शन, एंड देन देयर इज अ प्रोडक्शन ऑफ टॉक्सिक मेटाबोलाइट्स व्हिच इज टर्म्ड एज आम. एंड दिस आम इज द रूट कॉज फॉर ऑल द डिजीज कंडीशन.
Roga sarve api mandegna. All the diseases are due to the lowering of the Agni. So for good health, our gut should be in proper function. So health begins in our gut. That is the reason कि जो कायाग्नि जो है वही काय चिकित्सा है. So digestion process start right from the whole GI tract, right from the mouth, and this in mouth there is a bodhak cough that start the beginning of the digestion. Then it goes to amashay. In amashay there is a cleidic cough. It is responsible for the cleidon of this food material, and subsequently it goes from amashay to grahini, and this grahini is a organ. Grahini is a dosha also, and grahini is a disease also, and forget that grahini is also your life partner. So this grahini, the organ, that is the seat for pachak pitta, and shasti pitta dhara kala is also represented here, and here the digestion start in the GI tract, followed by unduk and pakvashay. Unduk is the cecum, and here this separation of the digested food take place. The sarbhag and pitta bhag, and the sarbhag or prasad bhag is absorbed, assimilated in the body, and pitta bhag is excreted through the purishvah srotas, and it is in the form of stool and urine. It is excreted. So this digestion, as I was talking about the cleidic cough, this cleidic cough is represented in the form of mucine, which is the buffer between the strong acid and inhibit the action of acid and pepsin. So it provide a protective layer to the stomach and prevent its digestion by pepsin. So acid pepsin ka jo corrosive effect hai uske prati jo म्यूकस मेम्ब्रेन आमाशय की है उसको जो प्रोटेक्शन का जो काम करता है क्लेदर कफ, वो म्यूसिन के जो फंक्शंस हैं वो उसके द्वारा जो है वो रिफ्लेक्ट होता है. एंड देन पाचक पित्त ऑल द डाइजेशन रिलेटेड एंजाइम्स, ट्रिप्सिन, कीमोट्रिप्सिन, पैंक्रियाटिक एमाइलेज, पैंक्रियाटिक लाइपेज, कोलेस्ट्रॉल एस्टरेज, माल्टेज, पेप्सिन, ऑल दीज कैन बी कवर्ड अंडर द ब्रॉड अम्ब्रेला ऑफ पाचक पित्त. The third most important component which is related to this digestion process is saman vayu, and in that for that purpose the enteric nervous system, the sympathetic and parasympathetic supply of autonomic nervous system. So saman vayu regulate this enteric nervous system. We have already discussed that cleidic cough is responsible to moisten the food material, disintegrate and breaks it, and all the this mucus secreted by mucus gland and Brunner's gland, bicarbonate, alkaline mucus secretion by Brunner's gland in duodenum, all these can be covered under the heading of cleidic cough. Pachak pitta, which is responsible to digest the food that separate the waste and nutrient from it, supports the other pitta located in different places, and all these enzymes, trypsin, chymotrypsin, pancreatic amylase, lipase, phospholipase, salivary amylase, maltase, urease, these all can be covered under the heading of pachak pitta. Saman vayu, as I mentioned, that enteric nervous system that can be covered, or that can be comes under the regulation by saman vayu. So this acid peptic disorder, it includes a number of condition whose pathophysiology is believed to be the result of damage from acid and pepsin. It includes gastroesophageal reflux, peptic ulcer, which covers gastric and duodenal ulcer, and stress-related mucosal injury. In all these conditions, mucosal erosions or ulceration arise when the causative
caustic effect of aggressive factor overran the defensive factor. So there is a need to have balance between aggressive and defensive factor. Aggressive factors are represented by acid pepsin, bile salt, non-steroidal anti-inflammatory drugs, and Helicobacter pylori. And the defensive factors are represented by mucus, bicarbonate layer, a proper blood flow, cell renewal, prostaglandin, and phospholipid. So therapy is directed at enhancing host defense or eliminating the aggressive factors, including the Helicobacter pylori. So this imbalance between defensive factor and aggressive factor leads to the acid peptic disorders. Vagus plays a very important role, followed by this gastrin, and final pathway, the histamine plays a vital role. And in the pyloric enterum area, there are delta cells secreting somatostatin and other PP cells. They all are responsible for the secretion of hydrochloric acid from parietal cell. And after the invention of H2 receptor blocker like cimetidine, ranitidine, the role of histamine in this release of hydrochloric acid was well established. So Agni Dushti leading to acid peptic disorder. क्योंकि वो समाग्नि होना जरूरी है, लेकिन अग्नि अगर विषम हो गई है, अग्नि अगर मंद हो गई है, अग्नि अगर तीक्ष्ण हो गई है, तो ये सभी कंडीशन जो है वो अग्नि दुष्टि की तरफ इशारा करते हैं एंड अल्टीमेटली प्रेसिपिटेट द एसिड पेप्टिक डिसऑर्डर. तो अजीर्ण की कंडीशन, अध्यक्षण, विषमाशन, असात में भोजन, संतुष्ट भोजन, जो देश काल को ध्यान में न रखते हुए हम डाइटरी हमारा इनटेक है और जो हमारी डाइटरी हैबिट्स हैं उसमें भी कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है, तो वो सारी कंडीशन जो है वो अग्नि को विशेष करती हैं. सो ऑल दीज फैक्टर्स प्रोड्यूसेस सुप्तता, फर्मेंटेशन ड्यू टू अग्नि दुष्टि फॉलोड बाय फॉर्मेशन ऑफ आम एंड अल्टीमेटली इट फॉर्म द आम विष, दिस टॉक्सिक मटीरियल विच फर्दर डेवलप अजीर्ण और इंडाइजेशन बाई विशिएटिंग द दोषास. कंटिन्यूअस इंडलजेंस इन इम्प्रॉपर डाइट एंड एरेटिक लाइफ स्टाइल बेसिकली aggravate pitta dosh, which leads to the disease into acute condition of vidagdha jirna. So isme hota kya hai ki normally pitta jo hai wo thoda katuras pradhan hai, lekin ye jab yahan pe vidagdha ho jata hai, ati amliya ho jata hai, more acidic, then it causes this vidagdha jirna, which due to ignorance in turn converts to these condition, gastroesophageal reflux disorders, Ramshul, and which is very much resembling with duodenal ulcer, and Annadravshul, which very much resembles with the clinical condition like gastric ulcer. So this Vidagdha jirna described very nicely in relation to the Agni Mandya Ajirna Nidan, that patient get sour irritations, burning sensation, giddiness, and thirst. Vidagdha brahm tran murcha, udgar, sadhum amla, sved. So sour irritation, burning, giddiness, and thirst, these are the clinical features described for vidagdha jirna. And this amla pitta, which is so nicely discussed in detail by Madhav Nidan, and these symptoms are indigestion, nausea, sour or bitter irritation, and burning sensation in esophagus and epigastric region. Lot of work has been done by Professor Asan Tripathi in Banaras Hindu University. And कई बार हम लोग सोचते हैं कि क्या अम्लपित्त सिर्फ हाइपर एसिडिटी है, तो ऐसा नहीं है. Many of the patients with clinical presentation of अम्लपित्त, they may be normal secretor. Some of the patient may be hyper secretor, जहाँ hyperchlorhydria मिलता है. And some of them may be even hypo secretor, जहाँ hypochlorhydria मिलता है. तो इसलिए अम्लपित्त एक तरीके से जो एक gastritis syndrome जिसको हम कहते हैं वो कंडीशन है. सो फॉर प्रॉपर डाइजेशन, सो यहां पे हम लोगों ने ये डिस्कस किया है कि अम्लपित्त विस एसिड रिफ्लक्स सिंड्रोम. फॉर प्रॉपर डाइजेशन एन एप्रोप्रिएट पीएच इज एसेंशियल, व्हिच इज यूजुअली एसिडिक इन स्टमक, सर्व एज गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम. ड्यूरिंग दिस टाइम न्यूट्रिटिव सब्सटेंस अंडरगो चेंजेस बाय इट्स सिक्रेटरी एक्टिविटी
which provides enzymes. A delayed gastric emptying time leads to fermentation of food, producing organic acid as seen in condition like gastroparesis. इन्हें जो emptying जो होनी चाहिए food वहाँ stomach से जो नीचे duodenum में जाना चाहिए that period is delayed. तो फिर food का वहाँ stasis हो जाता है, food वहाँ रुका रहता है और वहाँ पर फिर ये सब fermentation का process शुरू हो जाता है and that condition is described as alasak and vilambika in the Ayurvedic literature. And whereas rapid gastric emptying, जहाँ hyperactivity है hydrochloric acid की, तो वहाँ क्या होता है कि food content वो quickly वहाँ से pass on हो जाता है और फिर stomach empty हो जाता है. So whereas rapid gastric emptying acidifies the medium of GIT, these states are seen in amlapitt related diseases. और यहाँ पे जो mucosal resistance है, that is very important. And this mucosal resistance is represented by mucus. और mucus जो है एक उसकी एक ऐसी coating कर देता है जो back diffusion of hydrogen ion को permit नहीं करता है. तो if acid pepsin is dominating, so corrosive effect is there and proteolytic effect of acid and pepsin is there. And if the mucosal resistance is lower, so then also it may cause injury. तो जहां aggressive factor dominant है वहां वो परिणाम शूल या duodenal ulcer हो जाता है और जहां mucosal resistance lower है तो वहां पे अन्नद्रव शूल या gastric ulcer का presentation मिलता है. It is better to consider amlapitt as a syndrome rather than a particular gastrointestinal disease due to the same causative factor with similar sign and symptom as in Ayurvedic parlance closely resembles with gastritis, non-ulcer dyspepsia, hyperchlorhydria as well as hypochlorhydria and the problem which leads to the gastric ulcer. Gastritis is a clinical condition with upper abdominal discomfort like indigestion or dyspepsia in which the specific clinical sign or radiological abnormalities are absent. It may be acute or it may be chronic. And there are various, under this acute gastritis, there may be causative factor like diet and personal habits. If you are taking highly spicy food, excessive alcohol consumption or heavy smoking. ये डॉक्टर उडुपा का काफी इसमें स्टडी है और उन्होंने देखा है कि जो लोग बहुत स्ट्रेस प्रोन हैं, उनका जो ट्रेकियो ब्रोंकियल ट्री जो है दैट बिकम्स हाइपर सेंसिटिव. सो व्हेन दीज पर्संस आर एक्सपोज टू स्ट्रेसफुल सिचुएशन दे विल रिलीज मोर ऑफ द एसिटाइल कोलीन एंड दैट इज अ रीजन दैट दे आर हाईली ससेप्टेबल फॉर गैस्ट्राइटिस सिम्टम. So alcohol ka intake or smoking that make these people highly hypersensitive to release more acetylcholine and more histamine, which ultimately play a role in the secretion of hydrochloric acid. Infection like H. pylori and viral hepatitis, the drugs, jitne bhi anti-inflammatory drugs hain, painkillers hain, they also causes more secretion of hydrochloric acid. And this severe stress leads to this stimulation of vagus and it is a secretomotor nerve of the gastrointestinal tract and ultimately vagus directly stimulate parietal cell. It also stimulate gastrin stimulate again parietal cell and this overstimulation of vagus due to stress lowers the parietal cell threshold towards the circulating gastrin. That is the reason ki in sub condition mein jo hai hydrochloric acid ज्यादा रिलीज होता है एंड इट अल्टीमेटली कॉजेज एक्यूट गैस्ट्राइटिस. एंड इन दिस एक्यूट गैस्ट्राइटिस म्यूकोसल इंजरी कॉजेज एक्यूट इन्फ्लेमेशन ड्यू टू बाय दिस मैकेनिज्म रिड्यूस ब्लड फ्लो रिजल्टिंग इन म्यूकोसल हाइपोपरफ्यूजन ड्यू टू इस्कीमिया एंड इंक्रीज एसिड सिक्रीशन एंड इट्स एक्युमुलेशन ड्यू टू हेलिकोबैक्टर पाइलोरी इन्फेक्शन रिजल्टिंग इन डैमेज ऑफ एपिथेलियल बैरियर. आई रिमेम्बर व्हेन आई वाज इन जामनगर एक कोर्ट के जज साहब आते थे और उनका अम्लपित्त का ही प्रेजेंटेशन हुआ करता था एंड वी वर गिविंग हिम दिस सूत शेखर एंड ऑल दिस
ये जो मुक्ता है, शंख है, कपर्दिका भस्म है वगैरह वगैरह, शतावरी, वो कहते थे साहब मुझे 80-90% मैं ठीक हूँ, लेकिन मेरा ये 10-20% प्रॉब्लम अभी भी जो है वो बना हुआ है। एंड आफ्टर दैट ही वॉज टेस्टेड फॉर दिस एच पाइलोरी इन्फेक्शन, एंड देन एच पाइलोरी इन्फेक्शन का वो उसमें स्टेब्लिश हुआ, एंड अल्टीमेटली बाई टेकिंग केयर ऑफ दिस एच पाइलोरी हिज प्रॉब्लम वॉज इरेडिकेटेड। सो ये कहने का मतलब ये है कि हमको ये जो रिसेंट एडवांसेस हैं इसके प्रति अपनी आंखें बंद नहीं करनी चाहिए। तो ये एच पाइलोरी वाला कंपोनेंट है, इसको भी बहुत गंभीरता से एक्सप्लोर करना चाहिए। यदि आपको लगता है कि कन्वेंशनल आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से उतना रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो क्या ये जो कृमि वाला पार्ट है इसको भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। व्हाट शुड बी द लाइन ऑफ ट्रीटमेंट फॉर एक्यूट गैस्ट्राइटिस? तो यहाँ पे आमाशय विशेष चिकित्सा, रिलेटेड ऑर्गन शुड बी गिवन ड्यू इंपॉर्टेंस, ड्रग्स विच रिड्यूसेस तीक्ष्णत्व एंड द्रवत्व ऑफ पित्त। ये तीक्ष्णत्व और द्रवत्व दोनों पित्त के गुण हैं, और यहाँ इसका वी हैव टू टैकल विद दिस। सो तिक्त रस एंड रूक्ष औषध द्रव्य शुड बी गिवन ड्यू इंपॉर्टेंस। तिक्त रस विल काउंटर एक्ट तीक्ष्ण पार्ट ऑफ पित्त, एंड रूक्ष औषध विल टेक केयर ऑफ दी द्रवत्व पार्ट ऑफ पित्त। सो एंड अग्निदीपन इज टू बी डन, मृदु विरेचन, क्षीरवस्ती एंड गुरुच्यादि एंड पटोलादि कषाय शुड बी गिवेन। लॉट ऑफ वर्क हैज बीन डन ऑन पटोलादि कषाय। वो बनारस में एक स्वस्तिक फार्मेसी थी, उसने सिरप प्रीपेप्टोन ही जो है बना दिया था, और वो इतना सिरप प्रीपेप्टोन चलता था इन अम्लपित्त एंड इन गैस्ट्रिक अल्सर। इट्स अ वेरी गुड ड्रग दिस पटोलादि क्वाथ। अभिपत्ति का चूर्ण एंड दिस नारिकेल लवण, ये जो कोकोनट का प्रिपरेशन है अलॉन्ग विद यस्टी ग्लिसाइजा ग्लेब्रा। सो दिस शुड बी द लाइन ऑफ ट्रीटमेंट इन एक्यूट गैस्ट्राइटिस। एंड व्हेन दिस एक्यूट गैस्ट्राइटिस रिकरेंट अटैक आर मेंटेन, देन इट रिजल्ट्स इन क्रॉनिक गैस्ट्राइटिस, एंड सम एडिशनल फैक्टर्स आर देयर लाइक रिफ्लक्स ऑफ ड्यूडिनल कंटेंट इन टू द स्टमक, स्पेशली हु हैज अंडरगॉन द सर्जिकल इंटरवेंशन इन पाइलोरस रीजन, इन्फेक्शन टू द एच पाइलोरी, एसोसिएटेड डिजीजेज ऑफ स्टमक एंड ड्यूडिनम सच एज गैस्ट्रिक अल्सर, ड्यूडिनल अल्सर, गैस्ट्रिक कार्सिनोमा, एंड इम्यूनोलॉजिकल फैक्टर सच एज ऑटो एंटीबॉडीज टू गैस्ट्रिक पेराइटल सेल इन एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस एंड ऑटो एंटीबॉडीज अगेंस्ट इंट्रिंसिक फैक्टर। सो ये सब कारण बन जाते हैं क्रॉनिक गैस्ट्राइटिस के। इट कुड बी टाइप ए गैस्ट्राइटिस जहाँ ऑटो इम्यून गैस्ट्राइटिस रीजन है, एंड टाइप बी गैस्ट्राइटिस रिलेटेड टू एच पायलोरी रिलेटेड, एंड टाइप ए बी गैस्ट्राइटिस जहाँ दोनों का कम्बिनेशन मिलता है, एंड एनवायरमेंटल गैस्ट्राइटिस, क्रॉनिक एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस, ये सब इसमें जो है वो डिस्कस की गई है। एंड अंडर दिस ऑटो इम्यून गैस्ट्राइटिस द एंटीबॉडीज आर ऑब्जर्व अगेंस्ट द पैराइटल सेल एंड इंट्रिंसिक फैक्टर। इट कॉजेज द डिप्लीशन ऑफ पैराइटल सेल, इम्पेयर सिक्रीशन ऑफ इंट्रिंसिक फैक्टर, एंड अल्टीमेटली दीज चेंजेस लीड्स टू सिग्निफिकेंट गैस्ट्रिक एट्रॉफी। एंड इन टाइप बी एच पाइलोरी रिलेटेड है, हाइपर सिक्रिटी गैस्ट्राइटिस ड्यू टू एक्सेसिव सिक्रीशन ऑफ एसिड ड्यू टू एच पाइलोरी इन्फेक्शन, एंड दिस पेशेंट हैव एसोसिएटेड पेप्टिक अल्सर। और जहाँ दोनों का कम्बिनेशन है वहाँ इसमें मिक्सड सिम्टम मिलते हैं। इट इफेक्ट्स म्यूकोजल रीजन ऑफ बॉडी एंड फंडस पार्ट ऑफ द स्टमक एंड पाइलोरिक एंट्रम एरिया। मोस्ट कॉमन टाइप, दिस इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ गैस्ट्राइटिस अफेक्टिंग ऑल द एज ग्रुप, एंड इट इज ऑल्सो कॉल्ड एनवायरमेंटल गैस्ट्राइटिस बिकॉज ऑफ नंबर ऑफ अनआइडेंटिफाइड एनवायरमेंटल फैक्टर्स रिलेटेड टू इट्स इटियोपैथोजेनेसिस। व्हेन इट कम्स टू द डायग्नोसिस इट इज बेस्ड ऑन द पेशेंट्स क्लिनिकल पिक्चर्स एंड हिस्ट्री ऑफ नॉन स्टीरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स। वी कैन गो फॉर गैस्ट्रिक बायोप्सी और गैस्ट्रिक म्यूकोजल इन्फ्लामेशन एंड गैस्ट्राइटिस। दिस बैक्टीरियम एच पाइलोरी कैन बी डिटेक्टेड बाई ब्रेथ टेस्ट, स्टूल टेस्ट, इम्यूनोलॉजिकल टेस्ट एंड बायोप्सी। लाइन ऑफ ट्रीटमेंट फॉर क्रॉनिक गैस्ट्राइटिस, वात पित्त गुल्म चिकित्सा इज रिकमेंडेड बाई प्रोटेक्टिंग द कफ। कफ इज टेकिंग केयर ऑफ द प्रोटेक्टिव फिनोमिना।
we have to reduce tikshnatva of pitta. Then ropan chikitsa, healing. Madhuyasthi, glycyrrhiza glabra, this is the best ropan drug. Shatavari, हमारे मित्र डॉक्टर बघेल साहब का जब जो पीएचडी का वर्क था वो इसी शताब्दी के ऊपर ही था एंड एक्सपेरिमेंटल स्टडीज भी उन्होंने उसमें की थी पेशेंट में सॉरी ये जो एक्सपेरिमेंटल एनिमल में एस्पिरिन इंड्यूस अल्सर करके और फिर शताब्दी का उसमें जो हीलिंग इफेक्ट था. सो यहाँ पे जो रोपण जो हीलिंग वाली जो प्रॉपर्टी रखती है हर्ब्स है ना, मुलेठी है, शताब्दी है, आंवला है, और इसको भी यदि हम घी और या हनी, क्योंकि घी और हनी में भी हीलिंग प्रॉपर्टी है, तो उसके अनुपान के साथ भी जो है दिया जा सकता है. तिक्त मधुर औषध कैन बी गिवन एंड तिक्त मधुर रस औषध सिद्ध स्नेह एंड क्षीर कषाय कैन आल्सो बी गिवन. एंड इन दिस होल बिजनेस स्ट्रेस प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. डिस्टर्बेंस इन मेंटल हेल्थ, एंग्जाइटी, स्ट्रेस, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन. आयुर्वेद भी नेगेटिव इमोशंस की वहां बात करता है कि क्रोध है, शोक है, ये चिंता है, ये सब जो है अग्नि को विषम करते हैं. व्हाट हैज बीन डिस्कस्ड इन सेकंड चैप्टर ऑफ विमान स्थान, से हाउ दिस इमोशनल फैक्टर डिस्टर्ब द अग्नि एंड देन आप पथ्य भोजन भी करेंगे तो भी वो ठीक से नहीं पचेगा यदि ये इमोशनल डिस्टर्बेंस के कारण अग्नि डिस्टर्ब हो रही है. तो यहाँ पे मानस चिकित्सा, वी विल हैव टू टेक केयर ऑफ द मेंटल पार्ट to keep the patient anxiety and stress free. Then on second line we can give mridu virechan. Better to avoid long term use of kashaya bottle. ye jitne bhi ready made kashaya bottle aate hain in sab mein preservative hote hain to inka long term use bahut acha nahi hai. Better to use ghee based product, abhipatti kar chun, muletti and ashwagandha and dadi magya ghrit, shatavari ghrit, guruchadi ghrit and ashwagandha ghrit can be given to take care. Then this gastroesophageal reflex disorder. और यहाँ पे क्या होता है कि ये जो gastric content जो है वो बार बार regurgitation से ऊपर esophagus में आता है and then it causes injury to the mucous membrane of esophagus because जो lower esophageal sphincter है उसका tone थोड़ा वीक हो जाता है और उसकी वजह से बाइल एसिड वगैरह वो बार बार जैसे डकार आती है ना वो ऊपर आ जाता है एंड देन इट कॉजेज ईसोफेजाइटिस. एंड द रिस्क फैक्टर आर ओबेसिटी, फैट रिच डाइट, कैफीन, अल्कोहल, स्मोकिंग एंड द सिम्टम्स आर हार्ट बर्न, रिगर्जिटेशन एंड डिस्फेजिया एंड इट कैन बी एग्जामिन्ड बाई एंडोस्कोपी, बायोप्सी, 24 आवर पीएच मॉनिटरिंग इन एडिशन टू द क्लिनिकल सिम्टम. और यहां पे भी जो हमको चिकित्सा करनी है गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स वाली कंडीशंस में, वी हैव टू गो फॉर लाइक अम्लपित्त चिकित्सा जो है वो यहाँ पे करनी है एंड उदावर्त चिकित्सा, पित्तज उदावर्त चिकित्सा, आम पाचन, वातानुलोमन, ये जो बार बार रिगर्जिटेशन हो रहा है तो वात को जो है वो अधोगामी कर दिया जाए, वातानुलोमन एंड पित्त कफ हर औषधि, क्लेद हर औषधि, तिक्त रस प्रधान रूक्ष औषधि एंड मधुर रस औषध इन द सेकेंड लाइन. एंड इसमें चूंकि सद्य वोमन भी इसमें हेल्प करता है, मृदु विरेचन भी हेल्प करता है एंड क्षीर बस्ती ऑल्सो हेल्प. द मेडिकेटेड पाउडर लाइक अभिपत्ति कर, वैश्वानर चूर्ण एंड यष्टि मधु चूर्ण कैन बी गिवेन एंड आफ्टर क्योरिंग द सिम्टम वी कैन स्टार्ट दिस घृत कल्पना, दाढ़ी माध्य घृत, महातिक्त घृत एंड द्राक्षादि लेह, दशमूल हरित की अवलेह, कूष्मांड रसायन और जो भस्म है उसमें प्रवाल भस्म, शंख भस्म, इन सब का एंटासिड इफेक्ट है, नारिकेल लवण एंड अमंग दी रसा दी काम दुधा, प्रवाल पंचामृत, सूत शेखर रस, ऑल दीज कैन बी इफेक्टिवली यूज. और यहाँ पे खट्टा अपथ्य जो है उसमें उष्ण चीजें हैं वो ना लें और खट्टा दही है, सरसप जो है ये सब इसमें. Better to avoid smoking, alcohol, coffee. Then this peptic ulcer is a very common problem. And this peptic ulcer, as we discussed, the balance between the aggressive and defensive factor should be maintained. Agar aggressive factor jo acid pepsin se represent ho rahe hain, wo dominate kar jaye,
या डिफेंसिव फैक्टर विच इज रिप्रेजेंटेड बाय म्यूकस, उसका लोअरिंग हो जाए, म्यूकोसल रेजिस्टेंस कम हो जाए, अल्सरेशन कैन टेक प्लेस एंड दिस गैस्ट्रिक अल्सर एंड ड्यूडिनल अल्सर बोथ द कंडीशंस आर कवर्ड अंडर दिस पेप्टिक अल्सर. स्पाइसी फूड, स्मोकिंग, कैफीन, अल्कोहल, स्ट्रेस, ये सब इसमें जो है कॉजेटिव फैक्टर में जो है वो बताए गए हैं, इन एडिशन टू हेलिकोबैक्टर पाइलोरी इन्फेक्शन. एंड ईटिंग जो है वो गैस्ट्रिक अल्सर को वर्सन करती है, और चूंकि हाइपर क्लोराइड्रा इसमें ड्यूडेनल अल्सर में हो रहा है, तो वहां जो गैस्ट्रिक एम्पटिंग हंगर पेन ज्यादा होते हैं, तो वहां पे आप कुछ खा लीजिए तो उससे थोड़ा उसमें रिलीफ मिलता है. हम लोग जब स्टूडेंट हुआ करते थे तो बेरियम मील स्टमक ड्यूडिनम किया जाता था, वो सब समय चला गया, अब तो डायरेक्ट एंडोस्कोपी हो रही है, उससे जो है वो डायग्नोसिस हो रहा है. एंड दिस हेलिकोबैक्टर पाइलोरी के लिए रैपिड यूरियाज टेस्ट, क्लो टेस्ट जो है वो किया जाता है, और उसकी वजह से जो है ये यूरिया को तोड़ता है, और अल्टीमेटली यूरिन में फिर वो अमोनिया वगैरह डिटेक्ट होता है, तो उससे पता चलता है कि हेलिकोबैक्टर पाइलोरी की प्रेजेंस का आइडिया लगता है. एंड बायोप्सी में इसमें वी कैन एक्सक्लूड कि कोई कैंसर वगैरह का प्रॉब्लम नहीं है, तो उसको एक्सक्लूड कर लेते हैं बायोप्सी से भी. एंड मैनेजमेंट में आजकल तो डॉक्टर लोग हाई डोज ऑफ प्रोटॉन पंप इनहिबिटर देते हैं, एंड आयुर्वेद के हिसाब से हम क्या कर सकते हैं. व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट मेंटल फैक्टर, सो दिस इज दैट रेफरेंस. चरक विमान सेकेंड चैप्टर, द चिंता शोक भय क्रोध दुख शय्यासन प्रजाग्रह, डिस्टर्बेंस इन इमोशनल स्टेट्स लाइक वरी, ग्रीफ, फियर, एंगर, है ना, रात्रि जागरण, और ये जो अनकंफर्टेबल बेड, ये सारी जो कंडीशंस हैं ये अग्नि को डिस्टर्ब करती हैं, और उसकी वजह से आप पथ्य भोजन भी करेंगे उसका भी जीर्ण परिपाक ठीक नहीं होता है, और यहाँ पे इनडाइजेशन अल्टीमेटली हो जाता है, उसके चलते फिर आम का फॉर्मेशन होता है, एंड दैट इज द रूट कॉज फॉर ऑल द डिजीज कंडीशंस. हाउ द वेगस, गैस्ट्रीन, एसिटाइलकोलीन, हिस्टामीन दैट प्लेज अ रोल इन द सिक्रीशन ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड नाउ H2 रिसेप्टर ब्लॉकर, वो हिस्टामीन के सिक्रीशन को जो है वो एकदम चेक कर देते हैं, जिसकी वजह से हाइड्रोक्लोरिक एसिड पेराइटल सेल से फिर रिलीज नहीं होता है. अब यहाँ पे हम लोग जो है आयुर्वेद के हिसाब से क्या कर सकते हैं. तो दिस गैस्ट्रिक अल्सर माधव हैज डिस्क्राइब टू कंडीशंस, अन्नद्रव शूल एंड परिणाम शूल. सो दिस इन गैस्ट्रिक अल्सर और कंडीशन जो आयुर्वेद में अन्नद्रव शूल की है, उसका पेशेंट को कंटिन्यूअस सीवियर पेन, नॉट सब्साइडिंग इवन ही इज टेकिंग फूड और नॉट टेकिंग फूड, इट इज नॉट रिलेटेड टू फूड इनटेक, और पेशेंट को रिलीफ मिलता है वहां मात्र जरतम. एम्प्टी स्टमक, पेशेंट वॉमिटिंग करता है और उसके चलते जो है फिर पेशेंट को इसमें रिलीफ मिलता है, ये अन्न द्रव शूल की खासियत है. परिणाम शूल में क्या हो रहा है, भुक्ते जिरेती यत शूलम, यहाँ पे वात विशेटेड ड्यू टू इट्स कॉजेटिव फैक्टर गेट्स मिक्स्ड एंड ब्लॉक्ड बाय मॉर्बिड पित्त एंड कफ कॉजेस सीवियर पेन विच इज नोन एज परिणाम शूल. इसमें कुछ भी आप खाते हैं तो उससे पेशेंट को जो है वो इसमें रिलीफ मिलता है. तो ये दोनों कंडीशन जो है अन्न द्रव शूल that resembles with gastric ulcer condition and pranam shul that resembles with duodenal ulcer. और यहाँ पे ये जो वातज प्रणाम शूल, अब जहां वात की ज्यादा एक्टिविटी है तो एबडोमिनल डिस्टेंशन, गर्गलिंग साउंड, नॉन पासेज ऑफ स्टूल एंड यूरिन रिलीव्ड बाय स्निग्ध एंड उष्ण उपक्रम, अंक्चुअस एंड हॉट द्रव्याल दैट विल गिव रिलीफ. और इसमें अगर पित्तज परिणाम शूल है, पित्त का ज्यादा इन्वॉल्वमेंट है, तो शीत जो फैक्टर्स हैं वो इसमें थोड़ा सा रिलीफ देता है. कटु अम्ल एंड लवण जो है वो पेन को इसमें बढ़ा देते हैं. और कफज परिणाम शूल जो है उसमें कटु तिक्त जो उपक्रम है उससे ये शांत होता है एंड माइल्ड पेन परसिस्ट फॉर लॉन्ग टाइम. इन ड्यूडेनल अल्सर और परिणाम शूल खाने से रिलीफ मिलता है, और अन्न द्रव शूल में जो है वो उसको उसको वॉमिट आउट करने से उसमें रिलीफ मिलता है.
व्रीहि शाली एंड षष्ठी, ये जो राइस है ये इसमें जो है थोड़ा अनुपक्षय बताया गया है, थोड़ा पेन को बढ़ाता है। पथ्य क्या है? मिल्क, बनाना, कोकोनट, और अपथ्य राइस, बीन, सॉल्ट, सावर फूड आर्टिकल्स एंड मसाला वगैरह। तो इस तरीके से हमें इसमें पेप्टिक अल्सर में क्या अप्रोच होना चाहिए कि व्रण रोपण औषधि, क्रिमिगन औषधि, पित्त कफ शामक चिकित्सा एंड दोज थिंग, दोज आर्टिकल विच आर कैपेबल इन रिड्यूसिंग तीक्ष्ण एंड द्रव पार्ट ऑफ पित्त, वाता अनुलोमन शुड बी डन एंड शूलहर एंड दाहहर औषधीज आर टू बी गिवेन। और जितने भी ये प्रिजर्वेटिव युक्त रेडीमेड कषाय आते हैं इनका लंबे समय तक प्रयोग अवॉइड करना चाहिए, और जो घी बेस्ड प्रोडक्ट्स हैं उनका क्रॉनिक कंडीशन में यूटिलाइजेशन इसमें रिकमेंडेड है। फर्स्ट लाइन तिक्त रस प्रधान रूक्ष औषध, सेकेंड लाइन मधुर तिक्त रस प्रधान औषधि एंड क्षीर कषाय, एंड इन द लास्ट फेज मधुर तिक्त रस प्रधान क्षीर कषाय और मन प्रसादन, मेंटल हेल्थ प्रमोटिंग और निदान परिवर्जन कॉजेटिव फैक्टर को अवॉइड करना है, मृदु विरेचन, क्षीर बस्ती, तक्रधारा, शिरोलेप, ये सब इसमें जो है वो रिकमेंड किए गए हैं। हम लोगों ने काम किया था चक्रदत्त का क्लासिकल अक्षादी चूर्ण का एक योग है जिसमें त्रिफला एंड पिपली है, और हमने एक ग्रुप में ये अक्षादी चूर्ण दिया था इन जोडिनल परिणामशूल पेशेंट को, और दूसरे ग्रुप में अक्षादी चूर्ण के साथ चरकोक्त मेध रसायन जिसमें शंख पुष्पी मंडू प्रणी यष्टि मधु गुडीची है, ये था। और हमने देखा कि क्लिनिकल सिम्टम्स और जो मेंटल जो सिम्टम्स हैं उसमें ब्रीफ साइकेटिक रेटिंग स्केल में, और उसमें काफी अच्छे रिजल्ट हमको, सिग्निफिकेंट रिजल्ट एंड काउंटर एक्टिंग द निगेटिव इमोशंस इसमें हमको मिले। द अदर कंडीशन इज इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज, जिसमें हम देखते हैं कि आजकल ये क्रोन्स डिजीज जो रीजनल एंट्राइटिस एंड अल्सरेटिव कोलाइटिस, इट इज अ वेरी कॉमन प्रॉब्लम नाउअडेज अल्सरेटिव कोलाइटिस, और जिसमें थोड़ा सा इम्यूनोलॉजिकल फैक्टर का भी इन्वॉल्वमेंट है, और ये लार्ज बबल की डिजीज है जिसमें जेनेटिक फैक्टर, इम्यूनोलॉजिकल फैक्टर, माइक्रोबियल फैक्टर एंड एनवायरमेंटल फैक्टर्स की ज्यादा भूमिका है। अब ये जो इन्फ्लामेटरी बबल डिजीज है जिसमें क्रोन्स डिजीज एंड अल्सरेटिव कोलाइटिस की हम लोग बात कर रहे हैं, इसको हम आयुर्वेद के हिसाब से किस रूप में समझ सकते हैं? तो आयुर्वेद में जो पित्ताधिसार के चलते बाद में जो रक्ताधिसार हो रहा है और त्रिदोषज अतिसार है और एक शोकज अतिसार, इन कंडीशंस में ब्लड के प्रेजेंस की बात कही गई है। जैसे हम अल्सरेटिव कोलाइटिस में भी देखते हैं म्यूकस भी है, ऑफेंसिव ऑर्डर भी है, वेट लॉस भी है, एंड देर इज अ म्यूकस के साथ ब्लड उसमें जो है वो काफी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है अल्सरेटिव कोलाइटिस में। तो ये जो कंडीशंस हैं रक्तातिसार, त्रिदोषज अतिसार एंड शोकातिसार, इसमें ये अल्सरेटिव कोलाइटिस का जो प्रेजेंटेशन है वो एज सच तो कोरिलेशन संभव नहीं है, लेकिन काफी कुछ चीजें इसमें मिलती हैं। मल में दुर्गंधी भी है और पीत नील और रक्त व्रण का इसमें मल हो रहा है, और पेशेंट को जो है वो तृष्णा, मूर्छा, दाह, पाक, ये सब लक्षण इसमें हो रहे हैं, एंड शोष, वेट लॉस वगैरह भी इसमें हो जाता है। तो यहाँ पे हम लोग गंधक रसायन, आनंद भैरव, मुस्तकारिष्ट, ये सब जो है पिछा बस्ती, वो डॉक्टर बघेल साहब के अंडर में एक दवे भाई थे, टीचर कैंडिडेट थे भावनगर के, और उनको उन्होंने पिछा बस्ती पे ही काम कराया था अल्सरेटिव कोलाइटिस का, और बड़े अच्छे रिजल्ट इसमें मिले थे। तो इन अल्सरेटिव कोलाइटिस फ्रॉम आयुर्वेदिक व्यू वी कैन ऑप्ट फॉर द पित्तातिसार एंड रक्तातिसार चिकित्सा, पित्त कफ ग्रहणी चिकित्सा, जीर्ण प्रवाहिका वत चिकित्सा, अधोग रक्तपित्त चिकित्सा, रोपण औषध, तिक्त कषाय रस औषध, क्षीर कषाय एंड क्रिमिग्न औषध कैन बी रिकमेंडेड। और चूंकि वेट लॉस हो रहा है, ब्लड लॉस हो रहा है, तो यहाँ पे जो पांडू की चिकित्सा और धातु क्षय की चिकित्सा वो भी यहाँ पे करनी है, और पिछा बस्ती और तक्रधारा इसमें जो है रिकमेंडेड है, एंड वेरियस कषाय लाइक द्राक्षा कषाय एंड अम्बुष्टादि कषाय एंड इसमें लोधरासव एंड दाढ़िमाष्ट चूर्ण एंड उठजारिष्ट है, जाति फलादि गुटिका, बिल्वादि गुटिका, चांगेरी घृत, ये सारी चीजें जो है इसमें
दी जा सकती है, और छाछ यानी कि बटर मिल्क का इसमें बहुत अच्छा रोल है। और ये जो पंचामृत प्रॉपर्टी है, इट इज अ वेरी गुड ड्रग। मुझे याद है हम लोग स्टूडेंट थे और शल्य वार्ड में डॉक्टर देशपांडे के अंडर में एक अल्सरेटिव कोलाइटिस का पेशेंट था, और कहाँ कहाँ दिल्ली वगैरह ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट में भी रहा, और ऐसा लगता था जैसे कि बिल्कुल कॉक्स एब्डोमेन की जो पिक्चर होती है, सीवियर उसको वेट लॉस हो गया। एंड डॉक्टर देशपांडे ट्रीटेड हिम फॉर 4 to 6 months एंड उसका 30 kg वेट उसने गेन किया, और पंचामृत प्रॉपर्टी को तक्र के साथ और वो बस्ती के थ्रू जो है उसको दिया जाता था। तो दिस पंचामृत प्रॉपर्टी ओरल और तक्र के साथ बस्ती रूट से इसके अल्सरेटिव कोलाइटिस में बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। ए वेरी कॉमन प्रॉब्लम इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम, पेशेंट जो है वो जैसे हम लोग रोज अपने कपड़े बदलते हैं, ऐसे पेशेंट अपने फिजिशियन बदलता है इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम का, जिसमें उसको सेटिस्फेक्शन ही नहीं मिलता है। एंड इट इज अ मोटिलिटी डिसऑर्डर ऑफ इंटेस्टाइन एंड दिस बॉवल बिकम्स इरिटेबल एंड हाइपर सेंसिटिव। तो जो क्लिनिकल कंडीशन है आयुर्वेद में वो काफी कुछ IBS का कॉन्सेप्ट हम उसमें क्रिएट कर सकते हैं, अतिसार है, ग्रहणी है, प्रवाहिका है, एंड पकवाश है गतवाद। दीज कंडीशन कैन बी इंटरप्रिटेटेड फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम। अब अतिसार में जो है वातज है, पित्तज है, कफज है, और इसमें मेंटल फैक्टर भी बहुत इन्वॉल्व है, भय, शोक, काम, ईर्ष्या, क्रोध। तो ये सब जो लक्षण जो है वातज, पित्तज, कफज, अतिसार के, और फिर ये यही अतिसार लगातार बना रहे तो फिर वो प्रवाहिका हो जाता है। और एक कंडीशन जो ये ग्रहणी है, तो ग्रहणी देयर इज नो डायरेक्ट रेफरेंस ऑफ मानस निदान इन ग्रहणी, बट काम, क्रोध, लोभ, मोह, ऑल दीज नेगेटिव इमोशंस ये कहीं ना कहीं अग्नि मानदेय की तरफ ले जाते हैं। तो अग्नि का मेंटल फैक्टर के साथ जो रिलेशन है, और ग्रहणी में जो है वो इम्पेयरमेंट ऑफ अग्नि हो जाता है, जिसकी वजह से एब्जॉर्प्शन की भी प्रॉब्लम हो जाती है। और एक कंडीशन जो है वो संग्रह ग्रहणी और संग्रहणी, जिसमें आंत्र कूजन, द्रव घन, स्निग्ध, पिच्छल और सशब्द साउंड के साथ मल का वो उसमें त्याग होता है, और पेशेंट को दिन में राहत रहती है, दिन में प्रॉब्लम होती है दिवा प्रकोप, रात्रो शांति, रात में पेशेंट सिम्टम फ्री रहता है। और ये ग्रहणी को बहुत हद तक माल एब्जॉर्प्शन सिंड्रोम के रूप में समझा जा सकता है। अनेक थीसिस हुई है जिसमें वातज ग्रहणी को कई लोगों ने इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम के रूप में जो है समझा है। सो इसमें फूड डाइजेस्टेड विद डिफिकल्टी, हाइपर एसिडिटी, रफनेस इन बॉडी, फ्लेचुलेंस ड्यूरिंग एंड आफ्टर डाइजेशन, टेम्परेरी रिलीफ आफ्टर टेकिंग फूड, एंड पासेज पेशेंट पासेज स्टूल फ्रीक्वेंटली विद डिफिकल्टी विच इज लिक्विड मिक्सड विद हार्ड स्टूल, एंड इसमें आम एसोसिएटेड विद साउंड एंड फ्रोथिनेस। तो वातज ग्रहणी को कई जगह इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम को वातज ग्रहणी के रूप में भी डिफाइन किया गया है। एक और कंडीशन है पकवाश गतवाद, जिसमें गर्गलिंग साउंड मिलेगी, एबनॉर्मल एबडोमिनल पेन, एबडोमिनल डिस्टेंशन विद कॉन्स्टिपेशन, डिफिकल्टी इन पासिंग यूरिन एंड स्टूल, एंड पेन इन त्रिक प्रदेश एरिया। और ये वात का जो है नानात्मज डिसऑर्डर है, वातव्याधि में इसको डिस्क्राइब किया है पक्वाशय गतवाद। तो ये जो, और फिर जो प्रवाहिका वाली जो क्लिनिकल कंडीशन है जिसमें टेनेसमस हो रहा है, फ्रीक्वेंट स्टूल कंटेनिंग म्यूकस इन लेस क्वांटिटी एकम्पनीड बाई पेन एंड स्ट्रेनिंग, पेशेंट को प्रवाहन टेनेसमस होता है। फिर जो शोकातिसार, इसमें चूंकि शोकातिसार में जो है वो साइकिक फैक्टर हो रहे हैं, तो कई लोगों ने जो है वो इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम को शोकातिसार के रूप में भी डिफाइन किया, लेकिन शोकातिसार में ब्लड की प्रेजेंस भी बताई गई है, लेकिन IBS में जो है वो एज सच कोई ब्लड का उतना प्रॉब्लम नहीं होता है। सो पेशेंट पासेज इन शोकातिसार पासेज स्टूल विद रक्त रिजेम्बलिंग विद गुंजाफल, आइदर मिक्सड विद स्टूल और विदाउट स्टूल, एंड पेशेंट पासेज स्टूल विद डिफिकल्टी, इट इज एसोसिएटेड आइदर विद बैड स्मेल और विदाउट स्मेल। पित्तज गुल में भी एसिड पेप्टिक सिम्टम्स का जो है वो जिक्र किया गया है। सो डायरेक्ट कोरिलेशन इज वेरी डिफिकल्ट, अतिसार इज एक्यूट कंडीशन,
Grahi, most of the symptoms go against that of the IBS. Pravahika के साथ partial resemblance है और पक्वाशय गतवाद भी partial resemblance है IBS के साथ. तो कई जगह ऐसी हैं जहां हम as such neck to neck correlation नहीं कर सकते. तो जितना हो जाए उतना करें, जबरदस्ती हमें correlation के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए. और इसमें mental factor का बहुत involvement है, dietary factor का involvement है, suppression of natural urges, ये सारी चीजें इसमें जो है IBS में और इसमें आयुर्वेद की जो एक क्लिनिकल कंडीशन है उसमें भी बताई गई हैं. एंड इसलिए इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम इज अ साइकोसोमेटिक इंटेस्टाइनल मोटिलिटी डिसऑर्डर. तो जब ट्रीटमेंट की बात हो तो हमको साइकोसोमेटिक जो पार्ट है, स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है, उसको जो है वो मेंटल हेल्थ प्रोमोटिंग ड्रग से अवश्य उसको मैनेज करना चाहिए. एंड गैस, फ्लैचुलेंस, GI tract disturbance से ये सब सिम्टम जो है वो एसिड पेप्टिक डिस्टर्बेंस के कारण जो हो रहे हैं और उसमें जो स्ट्रेस की भूमिका है, इसलिए इन सब ड्रग के साथ हमको मेंटल हेल्थ प्रमोटिंग ड्रग लगा ही देनी चाहिए. नाउ द प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट ऑफ IBS, आई विल टेक हार्डली 5 मिनट्स मोर. क्लोज मॉनिटरिंग ऑफ द पेशेंट्स, डाइटरी मॉडिफिकेशन, इंक्रीजिंग द डाइटरी फाइबर्स, साइकोसोशल थेरेपीज और इसमें प्रोबायोटिक्स का प्रयोग. आयुर्वेद के हिसाब से IBS के लिए हम लोग जो गृहिणी की चिकित्सा है, स्पेशली वातज गृहिणी की, उसको ले सकते हैं. अतिसार और पक्वाशयगत वात की जो चिकित्सा है उसको ले सकते हैं. मूर्ध तेल फॉर साइकिक इफेक्ट, शिरोलेप, शिरोधारा, चक्रधारा और अनुवासन बस्ती, ये इसमें सब हम लोग कर सकते हैं. एंड ट्रीटमेंट प्रिंसिपल आर टू बी डिवाइडेड इनटू टू फेजेस. डायरिया डोमिनेंट, कुछ ऐसे पेशेंट हैं IBS के जिसमें डायरिया डोमिनेंट सिम्टम है, कुछ ऐसे हैं जिसमें कॉन्स्टिपेशन डोमिनेंट है. तो जहां डायरिया डोमिनेंट हो वहां अग्निदीपन, ग्राही एंड धातु बलकर, और जहां कॉन्स्टिपेशन वाला प्रॉब्लम है वहां पे विबंध वाली चिकित्सा एंड वातानुकूलन चिकित्सा हमको इसमें करनी चाहिए. एंड पंचकोल चूर्ण, जैसे हम अतिसार में यूज करते हैं, विबंध के लिए वैश्वानर चूर्ण इज द ड्रग ऑफ चॉइस. सेकेंड फेज में IBS की अग्निदीपन, मेडिकेटेड घी, अवलेह, वाथर एंड अग्नि साथ में कर शुड बी गिवेन. दाढ़ीमाध्य घृत, सुकुमार घृत एंड विद सैंधव कैन बी गिवेन. चित्रकादी पट्टी, चांगेरी घृत, गुटिका, दाढ़ीमाध्य घृत, पंचामृत प्रॉपर्टी, तक्र, पिपल आदि, अनुवासन तेल, ये सारी चीजें इसमें हम कर सकते हैं. और जो भी पथ्य और अपथ्य का ध्यान इसमें हमें रखना चाहिए, ऑयली, स्पाइसी, चिली फूड, वो सब इसमें अवॉइड करना चाहिए. और हमने यहाँ इन IBS के पेशेंट्स को ये क्लासिकल कुटजादी अवलेह एक ग्रुप में दिया और दूसरे ग्रुप में कुटजादी अवलेह के साथ चरकोक्त मेद रसायन का कम्बिनेशन ग्रेन्यूल्स की फॉर्म में, शंखपुष्पी, मंडूक प्रणी, यष्टि मधु और गुडुची, इनके हमने ग्रेन्यूल्स बना के दिए. और हमने देखा कि जहां मेद्य रसायन को कुटजादी अवलेह के साथ दिया तो ब्रीफ साइकेटिक रेटिंग स्केल पे और एंग्जाइटी और डिप्रेशन स्केल पे और जो भी सिम्टम्स हैं IBS के फिजिकल लेवल पे और मेंटल लेवल पे, उसमें सिग्निफिकेंट रिलीफ हमको इसमें मिला. तो तक्र इज द बेस्ट ड्रग फॉर टेकिंग केयर ऑफ द हेल्थ ऑफ द इंटेस्टाइन. ए कषाय रस होने से उष्ण वीर्य, रूक्ष, विकासी गुण, इट ब्रिंग्स डाउन एग्रीवेटेड कफा एंड ड्यू टू मधुर अम्ल एंड सांद्र गुण, इट ब्रिंग्स डाउन एग्रीवेटेड वात एंड ड्यू टू मधुर विपाक, इट डज नॉट प्रोवोक पित्त एंड ड्यू टू ग्राही गुण, इट्स बेटर चॉइस इन गृहिणी एज इट डज दीपन एंड पाचन. तो शोध कर भी है, तो इसलिए तक्र जो है ये माल एब्जॉर्प्शन में भी जो है, इंटेस्टाइन में जो विल्लाई हैं उनके रिजनरेशन में भी कुटज, मुस्तक और बटर मिल्क, इस पे काफी काम हुआ है. इट हेल्प इन द इट्स रिजनरेशन. जो ऑर्गन स्पेसिफिक रसायन है स्टमक के लिए, आंवला, भृंगराज एंड शतावरी. फॉर द हेल्थ ऑफ द इंटेस्टाइन, बेल, ईगर, मार्मेलोस एंड कुटज. कुटज में जो है कुटज त्वक भी और उसका जो फल है इंद्रयाव,
उसका भी जो है, और जहां कॉन्स्टिपेशन वाला प्रॉब्लम हो वहां पे हरित की और टर्मिनेलिया चुबला। तो ये इस तरीके से आईबीएस में कॉन्स्टिपेशन डोमिनेंट और डायरिया डोमिनेंट जो प्रेजेंटेशन है उसमें हम इन ऑर्गन स्पेसिफिक रसायन को यूज कर सकते हैं। लास्टली आई वुड लाइक टू कंक्लूड दिस डिस्कशन दैट आयुर्वेदिक डायग्नोसिस ऑफ एसिड पेप्टिक डिसऑर्डर्स मेनली डिपेंड ऑन इटियोलॉजिकल फैक्टर्स, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ डिजीज एंड उपशय एंड अनुपशय। कौन से फैक्टर हैं जो उसको बढ़ा रहे हैं, कौन से फैक्टर हैं जो उसको सबसाइड कर रहे हैं, उसका ध्यान रखना पड़ेगा। आयुर्वेदिक मैनेजमेंट डिपेंड ऑन द असेसमेंट ऑफ डोमिनेंट सिम्टम्स, असेसमेंट ऑफ इन्वॉल्व दोष लाइक डिसरेगुलेशन ऑफ क्लेदक कफ, पाचक पित्त एंड द समान वायु, अलोंग विद अंशांश कल्पना जैसे पित्त का तीक्ष्ण और द्रवत्व पार्ट जो है उसको टैकल करना है, एंड वी हैव टू टेक केयर ऑफ द स्टेटस ऑफ अग्नि एंड आर्म एज वेल। ड्रग्स दैट करेक्ट्स आर्म, द ड्रग्स दैट ऑप्टिमाइज द अग्नि, रेगुलेट द समान वायु एंड पेसिफाइज द एग्रीवेटेड पाचक पित्त, प्रोटेक्ट्स क्लेदक कफ, एड्स डाइजेशन, प्रमोट्स स्मूथ ट्रांजिट ऑफ फूड इन द गट, इंटेग्रेट्स इंटेस्टाइनल मोटिलिटी, आर द ड्रग ऑफ चॉइस फॉर एसिड पेप्टिक डिसऑर्डर्स इन आयुर्वेद। और इसमें हमको जो साम और निराम अवस्था है डिजीज की उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा। डोजेस फॉर्म डोज एंड टाइम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कि आपको खाने के पहले देना है, खाने के बाद देना है, रात में देना है, वो सारी चीजें भी जो है वो देखनी पड़ेंगी। किस फॉर्म में देना है, अवलेह में देना है, चूर्ण में देना है, या दूसरे जो प्रेजेंटेशन हैं ड्रग के किसमें देना है वो भी ध्यान देना पड़ेगा। द प्रिंसिपल ऑफ ट्रीटमेंट कैन बी टेकन एज द ट्रीटमेंट ऑफ अम्लपित्त, अन्नद्रव शूल, प्रणाम शूल, अतिसार एंड ग्रहणी। लंघन, दीपन एंड पाचन ड्रग्स आर गिवेन इन करेक्टिंग आमावस्था। आम को तो ट्रीट करना ही पड़ेगा, दैट इज द रूट कॉज। इट कैन बी कंट्रोल्ड बाई मैनेजिंग डाइट, लाइफ स्टाइल एंड स्ट्रेस, क्योंकि मेंटल फैक्टर की बहुत बड़ी भूमिका है अग्नि के स्टेटस को मेंटेन करने में। इंटीग्रेशन बिटवीन ट्रेडिशन एंड टेक्नोलॉजी इज द नीड ऑफ आवर। इन प्रेजेंट सिनेरियो एंशियंट नॉलेज इज टू बी एनरिच विद रीसेंट एडवांसेस टू अचीव द गोल ऑफ हेल्दी एंड हैप्पी लाइफ। मैं समझता हूं कि जो रिसेंट डेवलपमेंट हो रहे हैं उनके प्रति हमें आंख बंद नहीं करना है। आई सैल्यूट डॉक्टर गोपाल वशिष्ठ जी, यू हैव डन सच ए ग्रेट, एक इतना बड़ा काम आपने किया है कि बहुत लोगों ने लिखी चरक संहिता, लेकिन टीका कर दी लोगों ने अपने हिसाब से, हिंदी की अंग्रेजी भी कर दी, लेकिन आपने जो इस प्रोजेक्ट में जो ट्रेडिशन और टेक्नोलॉजी का जो समावेश किया, अब तक जो रिसेंट एडवांसेस हुए वो चाहे कॉन्सेप्ट के ऊपर हुए हो या ड्रग रिसर्च के, उन रिसेंट एडवांसेस के साथ जो तत्व विमर्श और विधि विमर्श उसके अंतर्गत जो आयुर्वेद के जो एंशियंट सूत्र हैं, श्लोक हैं, उनकी उनका इंटरप्रिटेशन विद रिसेंट एडवांसेस, रिसेंट रिसर्चेस, वो जो काम आपने इस प्रोजेक्ट में किया, मैं समझता हूं कि ये वर्क जो आपका है इट इज अनफॉरगेटेबल, रादर ऑलवेज मेमोरेबल। अग्निवेश तंत्र का जो प्रति संस्कार चरक ने किया, वही प्रति संस्कार आज आपने इस नई चरक संहिता के माध्यम से किया। मैं समझता हूं गोपाल जी आप 21वीं सदी के चरक बन गए। सर आई सैल्यूट यू फॉर योर दिस ग्रेट जॉब। हिस्ट्री विल ऑलवेज रिमेंबर यू, ऑलवेज रिमेंबर यू। आई एम थैंकफुल टू यू सर टू गिव मी दिस प्लेटफॉर्म टू एक्सप्रेस माई व्यूज। आई एम ऑल्सो थैंकफुल टू माई फ्रेंड डॉक्टर योगेश देवले।